बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, उम्मीद करता हूँ सब दोस्त ठीक होंगे और खैरियत से होंगे। दोस्तों, आज का हमारा जो टॉपिक है वो 10 शॉट पिस्टल के बारे में है। इंशाल्लाह इसका रिव्यू करते हैं, सिंगल के साथ भी और ब्रिस्टल के साथ भी इसका ट्राई फायर कर लेंगे। तो ये वीडियो स्पेशल हमारा उन लोगों के लिए है जिसके पास लाइसेंस हो और कम उम्र वाले लोग असलहे का शौक़ ना करें। लाइसेंस के बगैर असलहा रखना कानूनी जुर्म है और हवाई फायरिंग से परहेज़ करें। तो दोस्तों, ये 10 शॉट पिस्टल है। इसकी लुक और फिनिशिंग आप लोग देख सकते हैं। तो ये हमने अल्हम्दुलिल्लाह बहुत मेहनत से बनाया है। इसका इंशाल्लाह ट्राई करते हैं। आप लोग हमारे साथ रहिए। अगर आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आने वाला वीडियो हमारा नोटिफिकेशन के ज़रिए आप लोग के पास आती रहे। दोस्तों, चेक कीजिए। नाजिम खुला भाई चेक करें। दोस्तों, माशाल्लाह बिल्कुल क्लियर है। देख लिया आप लोगों ने इसका रिज़ल्ट। अगर हमारी वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक कीजिए और अपना कमेंट ज़रूर कीजिए। मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में। वस्सलाम।